इस समय स्कूल शिक्षा मंत्री राव उदय प्रताप सिंह जी हैं और मैं उनसे बात करूंगा। एमपी तक पे सर बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद जी। अतिथि शिक्षक जो है नियमितीकरण को लेकर लगातार मांग कर रहे हैं, सरकार क्या निर्णय करने वाली है? विधि सम्मत माननीय न्यायालय के पिछले दिनों दिए गए सारे निर्देश, भर्ती प्रक्रिया और जो हमारा शिक्षा विभाग में भर्ती के लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उसकी पात्रता परीक्षा और उनको मिलने वाले अंक, ये सारी चीज़ों को करके उन बच्चों के लिए जो बेहतर से बेहतर हो सकता है वो सरकार उसकी चिंता कर रही है। आपने मेहमान वाला बयान दिया था, उससे भी काफ़ी नाराज हो गया। अब तो बहुत पुराना, में नया कोई देखो, अब पुराना हो गया। क्या लोगों का क्या आप कब मिलेंगे? भरोसा टूट रहा है कि सरकारी। तो ये थे स्कूल शिक्षा मंत्री उदय प्रताप सिंह जी। राजेश भाटिया, एमपी तक, बैतूल।